अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूवर्स और अजीज़ अतिबाई कराम। हकीम मोहम्मद आरिफ फ्राम हैदराबाद सिंध आपने खांसी का एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा दिया है, जो कि घरेलू नुस्खा है। घर में आप बना सकते हैं। घर में किसी बच्चे को, किसी खातून को शदीद खांसी को दौरा हो, उसको आराम नहीं आ रहा, किसी भी खांसी के सिरप से आराम नहीं आ रहा, आप ये कहवा बना के उसको पिलाएं। इंशाअल्लाह 5 से 10 मिनट के अंदर मरीज़ बिल्कुल पुरसकून होगा। तो नुस्खा कुछ यूँ है: काली मिर्च 2 दाने, लौंग 2 दाने, दालचीनी एक इतना सा लंबा 2 से 2 इंच का टुकड़ा, बड़ी इलायची 1 अदद, छोटी इलायची 1 अदद, आंबा, हल्दी ये तकरीबन 1 चने बराबर, और तेज़पात का 1 पत्ता। तेज़पात एक पत्ते होते हैं, 1 पत्ता से डालना है। इन तमाम अद्वियात को मोटा मोटा कूट के तो 1 गिलास पानी में इतना पकाएं कि 1 चाय का कप के बराबर रह जाए। तो दवाई तैयार है, इसको उतार लें और छान लें। नीम गर्म हो तो मरीज़ को चुस्की करके पिलाएं, आराम से पिए। थोड़ा सा मीठा करने के लिए शहद भी मिला सकते हैं इसमें, तो खांसी का दौरा इंशाल्लाह फ़ौरन रुक जाएगा। बहुत ही बेहतरीन घरेलू इलाज है, ये ज़रूर अपने पास नोट रखें, किसी भी वक्त आपको काम आ सकता है। इसके साथ इजाज़त, वस्सलाम।